हेलो चिल्ड्रन, वेलकम टू असा एजुकेशन। आज हम कर रहे हैं बीहाइव बुक से चैप्टर 9 द बॉन्ड ऑफ लव। इसके क्वेश्चन आंसर्स और इससे रिलेटेड एक्सरसाइज। सबसे पहला सेगमेंट है थिंकिंग अबाउट द टेक्स्ट। फर्स्ट क्वेश्चन है गिवन इन द बॉक्स आर सम हेडिंग्स, फाइंड द रेलेवेंट पैराग्राफ्स इन द टेक्स्ट टू मैच द हेडिंग्स। आपके सामने कुछ हेडिंग्स दी हुई हैं, आपको वो पर्टिकुलर पैराग्राफ बताना है टेक्स्ट में जहां पर ये हेडिंग्स आपको मिली है। पहला है an orphaned cub. Third, Bruno's food chart. Sixth, an accidental case of poisoning. Eighth, playful Baba. 12th, pain of separation. 14th, joy of reunion. 16th, a request to the zoo. 18th, an island in the country yard. 21. Next है answer the following questions. I got him for her by accident. Who says this? मैं एक्सीडेंटली ही उसके लिए ये ले आया। किसने कहा? द नरेटर सेज द स्टेटमेंट। जो नरेटर है उन्होंने ये बात कही। हु डू हिम एंड हर रिफर टू। अब ये हिम और हर किसके रिफर करके कह रहे हैं? हिम रिफर्स टू द बेबी स्लॉथ बेयर एंड हर रिफर्स टू द नरेटर्स वाइफ। हिम जो है वो बेबी स्लॉथ बेयर है और जो हर है वो नरेटर की वाइफ है। What is the incident referred to here? अब यहाँ पर किस घटना की बात हो रही है? The incident is about how the narrator got the baby sloth bear to his house. ये जो इंसिडेंट है ये उसमें ये बता रहे हैं कि नरेटर किस तरह से जो छोटा सा स्लॉथ बेयर का बच्चा था उसको जो है अपने घर लेके आया। He stood on his head in delight. वो अपने सिर पे खड़ा हो गया खुशी में। Who does he refer to? अब यहाँ पर he किसको कह रहे हैं? He refers to Bruno the sloth bear. अब यहाँ पर ब्रूनो को जो है ही कह रहे हैं। ब्रूनो कौन है? जो स्लॉथ बेयर है। Why was he delighted? वो इतना खुश क्यों था? Bruno was sent to the zoo. ब्रूनो को जू भेजा गया था। He was delighted to see the narrator's wife after a long time. और वो बहुत खुश था जब उसने नरेटर की वाइफ को इतने लंबे समय के बाद देखा। We all missed him greatly, but in a sense we were relieved. हम सब उसको बहुत ज्यादा मिस कर रहे थे, पर कहीं सोचा जाए तो हम काफी ज्यादा संतुष्ट थे। Who does we all refer for या stand for? अब यहाँ पर we all किसके लिए कह रहे हैं? We all stands for the narrator and his family members, wife and son. यहाँ पर we all जो है उसमें narrator, उनके family members यानी उनकी जो wife थी, उनका जो लड़का था, उन सब के बारे में बात हो रही है। Who did they miss? अब वो miss किसको कर रहे थे? They missed the bear. वो bear को miss कर रहे थे। Why did they nevertheless feel relieved? उनको हमेशा जो है एक संतुष्टि क्यों नहीं हुई? They felt relieved because it was becoming difficult to keep the bear at home due to his growing size. उनको जो है वहां जू में उन्होंने भेज दिया, लेकिन अब उनको जो है एक तरह से इसलिए और रिलीफ लग रहा था क्योंकि घर पे रखना एक बेयर को इम्पॉसिबल हो रहा था, जैसे जैसे उसका साइज जो है वो बढ़ता जा रहा था। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस इन 30 to 40 वर्ड्स ईच। पहला क्वेश्चन है ऑन 2 occasions Bruno ate or drank something that should not be eaten or drunk. What happened to him on these occasions? 2 अवसरों पर ऐसा हुआ कि ब्रूनो ने कुछ ऐसा खा लिया या पी लिया जो उसे नहीं करना चाहिए था। तो वो क्या हुआ उसे उन दोनों जब घटनाओं में, जब उसने खा लिया या पी लिया तो उसको उसके साथ क्या हुआ? The first time when Bruno ate something that should not be eaten was the poison that the narrator had to put to kill the rats and mice in his library. सबसे पहले क्या हुआ? ब्रूनो ने जो है पॉइजन खा लिया। वो पॉइजन जो नरेटर ने अपनी लाइब्रेरी में चूहों या जो चुनिया होती हैं उनको मारने के लिए रखा था। ब्रूनो एंटर्ड द लाइब्रेरी एंड एट सम ऑफ द पॉइजन। ब्रूनो लाइब्रेरी में आया और उसने जो है वो पॉइजन खा लिया। He was paralyzed to such an extent that he could not stand on his feet. अब उस पे जो है उस जहर का इतना ज्यादा असर हो गया कि एकदम से उसको पूरी बॉडी उसकी जो है वो नम हो गई, पैरालाइज हो गई, और वो इतना ज्यादा पैरालाइज हो गई कि वो जो है अपनी फीट पर खड़ा भी नहीं हो पा रहा था। He was taken to the vet's residence. उसको फौरन जो है फिर वेट के रेजिडेंस पे ले जाया गया। The second time he found nearly 1 gallon of old engine oil which the narrator had drained from the sump of the Studebaker and was keeping as a weapon against the inroads of termites. अब दूसरी बार क्या हुआ? लगभग 1 गैलन जो पुराना इंजन ऑयल होता है उसको वो पी गया। और वो किस लिए रखा हुआ था नरेटर ने? ताकि जो उसकी स्टड बेकर थी उसमें से जो निकलता है गंदा वाला ऑयल उसको जो है उन्होंने रखा हुआ था, और वो जो एक हथियार के तौर पे था ताकि जो टर्माइट्स होते हैं उनको जो है मारा जा सके। He promptly drank the lot, but there was no ill effect on him. और उसने जो उसको पूरा पी लिया लेकिन उस पर कोई उसका बुरा असर नहीं पड़ा। Was Bruno a loving and playful pet? Why then did he have to be sent away?
क्या ब्रूनो जो एक लविंग और प्लेफुल पेट था? क्यों उसको फिर दूर भेजा गया? यस, ब्रूनो वॉज अ लविंग एंड प्लेफुल पेट। ब्रूनो एक बहुत ही लविंग और प्लेफुल पेट था। The bear became very attached to narrator's two Alsatian dogs and to all the children of the tenant living in the Bangalore. बेयर जो है वो बहुत ज्यादा अटैच था जो नरेटर के दो एल्सेशियन डॉग्स थे उनके साथ ही साथ जो टेनेंट्स थे उनके जो बच्चे हैं उनके बंगलों में रहते थे उनसे बहुत ज्यादा अटैच था. He was left quite free in his younger days and spent his time in playing and running into the kitchen. जब वो छोटा था तब उसको जो है खुला छोड़ देते थे तो वो जो है खेलने में इधर उधर दौड़ने में किचन में अपना समय ऐसे बिताता था. He had to be sent away because he had grown many times the size he was when he came. लेकिन अब उसको जो है दूर भेजना इसलिए जरूरी हो गया था क्योंकि अब वो जो है कई गुना बढ़ चुका था. उसका साइज जो है उसका आकार जो है वो बहुत ज्यादा हो चुका था जिस समय वो आया था उसके मुकाबले. It was becoming difficult to keep him in the house. और बहुत मुश्किल हो रही थी उसको अब जो है घर के अंदर रखना. How was the problem of what to do with Bruno finally solved? अब ब्रूनो के साथ क्या किया जाए फाइनली जो है इस समस्या का हल कैसे निकला. Bruno was sent to a zoo because he could not be kept in the house anymore due to his growth. ब्रूनो जो है उसको जू इसलिए भेजना पड़ा क्योंकि अब उसको जो है घर में नहीं रख सकते थे क्योंकि उसका साइज बहुत ज्यादा बड़ा हो गया था. But in the zoo he was fretting and was not eating food. लेकिन होता क्या है अब किसी जानवर को जब आप इतने दिनों तक घर में रखते हैं उसको घर से लगाव हो जाता है. अगर आप उसको किसी दूसरी जगह भेज देंगे जैसे जू में भेज दिया तो वहां एक तो उसका मन नहीं लगेगा, दूसरा जैसे होता है ना कि खाना पीना वो जो है सब छोड़ देते हैं. वही चीज ब्रूनो के साथ हुई थी. He was becoming weak. और वो बहुत ज्यादा दुबला पतला हो गया था. Then the narrator drove his wife to the zoo and she fed Bruno with lot of food and drink. फिर नरेटर ने क्या किया अपनी वाइफ को जू में भेजा और वहां उन्होंने फिर ब्रूनो को खूब सारा खाना खिलाया, उसने खूब पिया. She understood that Bruno would not be all right in the zoo and requested the zoo authority to give him back to her. उसे समझ में आ गया कि ब्रूनो जो है वो जू में सही नहीं रह पा रहा है. उन्होंने फिर जू अथॉरिटी को रिक्वेस्ट करी कि भाई वो हमें वापस दे दे. The narrator and his wife got Bruno back and created a special island for him. तो नरेटर और उनकी वाइफ थे उन्होंने फिर वो ब्रूनो को वापस ले आए और फिर घर लाकर उन्होंने उसके लिए स्पेशल आइलैंड जो है उसे क्रिएट किया. अब है थिंकिंग अबाउट द लैंग्वेज. फाइंड दीज वर्ड्स इन द लेसन. दे ऑल हैव आई और ई आई इन देम. आपको ऐसे वर्ड्स लेसन में ढूंढने हैं जिसमें आई या ई आई हो. तो जो वर्ड्स हैं वो कौन कौन से हैं? फील्ड, इंग्रेडिएंट्स, हाइट, मिस्चीवियस, friends, 87, relieved, peace. फिर next question है, now here are some more words. Complete them with EI or IE. Consult a dictionary if necessary. कुछ और words हैं, इनको भी EI या IE से आपको fill करना है. Believe, receive, weird, leisure, seize, wait, rain, foreign, grief, peers. Here are some words with silent letters. अब कुछ ऐसे words ये हैं जिनके letters जो हैं silent होते हैं. Learn their spelling. Your teacher will dictate these words to you. Write them down and underline the silent letters. आपको silent letters कौन कौन से वो बताने हैं. जैसे knock, wrestle, walk, wrong. हम जब बोलते हैं knock तो उसमें K जैसे silent है. तो इस तरह से हर word पे यहाँ पर आपके underline किया हुआ है. आप उससे आसानी से कर सकते हैं. How to look at an index. An index is a list of names or topics that are to be found in a book. Index को हम कैसे देखते हैं? पहली बात इंडेक्स क्या होता है? इंडेक्स जो है लिस्ट होती है नेम्स की या टॉपिक्स की जो कि हमें बुक के अंदर मिलती है. It is a list arranged in alphabetical order or at the end of the book. ये वो लिस्ट होती है जो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज होती है और हमेशा बुक के एंड में दी होती है. The following paragraph shows that the doctor is consulting the index of a medical book to find out what injection is appropriate for Bruno. अब ये जो पैराग्राफ है इसमें क्या दिखा रहे हैं कि डॉक्टर जो है वो इंडेक्स जो है मेडिकल बुक का उसको कंसल्ट कर रहे हैं ताकि ये पता चल सके कि ब्रूनो के लिए बिल्कुल परफेक्ट इंजेक्शन कौन सा होगा. आउट केम हिज मेडिकल बुक्स एंड अ फीवरिश रेफरेंस टू इंडेक्स बिगन. अब मेडिकल बुक्स बाहर आ गई. अब उसमें जो इंडेक्स था उसमें जो फीवर को लेकर रेफरेंसेस थे वो देखने शुरू हुए. व्हाट पॉइजन डिड यू से सर? कौन से पॉइजन की नाम ले रहे हैं आप सर? बेरियम कार्बोनेट. यस. Barium salts, barium carbonate. Symptoms, paralysis, treatment, injections of. Just a minute, sir. I'll bring my syringe and the medicine. अब उसके बाद वो पहचान गए हैं कौन सा इंजेक्शन है तो बोले एक मिनट रुकिए मैं अपना syringe और medicine ले आऊँ. You have read about the French Revolution and you want to know more about the third estate in the context of French Revolution.
आपने फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बारे में पढ़ रखा है, और भी ज्यादा जो थर्ड स्टेट के बारे में जो है फ्रेंच रिवॉल्यूशन संबंधित आप जानना चाहते होंगे, यू कैन रेफर टू द इंडेक्स ऑफ द बुक लिविंग वर्ल्ड हिस्ट्री बाय टी वॉल्टर वॉलबैंक एंड आर्नोल्ड स्कायर। अब आप जो हैं जो बुक्स हैं लिविंग वर्ल्ड हिस्ट्री बाय टी वॉल्टर वॉलबैंक और आर्नोल्ड स्कायर, उसके इंडेक्स देखिए। पेज नंबर 813 दिया है, पेज नंबर 826 दिया हुआ है। ऑन विच पेजेस इन दिस बुक यू विल फाइंड इंफॉर्मेशन अबाउट द फ्रेंच रिवॉल्यूशन एंड द थर्ड स्टेट। अब आपको ये बताना है किस पेज पर आपको फ्रेंच रिवॉल्यूशन और थर्ड स्टेट के बारे में जो है इंफॉर्मेशन मिल रही है। तो जो फ्रेंच रिवॉल्यूशन की इंफॉर्मेशन है वो है 393 पेज पे, 404 और 405 पे, 408 पे, 427 पे और 489 पे। थर्ड स्टेट के बारे में आपको इंफॉर्मेशन मिलेगी 404 और 405 पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू नो अबाउट व्हाट food security and minimum support price means in the context of the economic growth of a country, you can go to the subject index given below from poverty and famines, an essay on entitlement and deprivation by Amartya Sen। अब फूड सिक्योरिटी और मिनिमम सपोर्ट प्राइस के बारे में अगर आपको पढ़ना है इकोनॉमिक ग्रोथ की जो कंट्री की होती है उसके संदर्भ में, तो आप जो है सब्जेक्ट इंडेक्स देख सकते हैं। पॉवर्टी और फैमिन्स का जो दिया हुआ है, एक बुक लिखी है अमर्त्य सेन ने, एन एसे ऑन एंटाइटलमेंट एंड डेप्रिवेशन, उसके अंदर अंडर विच हेडिंग इन द इंडेक्स यू आर लाइकली टू फाइंड दीज टॉपिक्स। अब किस हेडिंग के अंतर्गत आपको ये टॉपिक्स देखने को मिल रहे हैं, तो हमें जो फूड सिक्योरिटी और मिनिमम सपोर्ट प्राइस है वो हमें किस में मिल रहा है। The headings under which we are likely to find these topics is famine relief। famine relief के अंदर हमें ये वाली headings मिलेंगी, और famine relief जो है वो 43, 57, 87 to 88, 96 to 98, 116 to 117 और 131 to 132 पेज पर हमें ये मिल जाएंगी। Given below is a portion of an index page from the book। अब यहाँ पर फिर आपको एक पोर्शन दिया है इंडेक्स पेज का, बुक जो है फ्रेंच इंडेक्स ऑफ डिफरेंशियल डायग्नोसिस एडिटेड बाय एफ ड्यूडले हार्ट एमडी एफआरसी। अब ये जो है एक एफ ड्यूडले हार्ट की बुक है डिफरेंशियल डायग्नोसिस की, उसके बारे का एक अब इंडेक्स का पोर्शन दिया हुआ है। स्टडी द एंट्रीज एंड फाइंड आउट वेदर द फॉलोइंग टॉपिक्स आर डिस्कस्ड इन द बुक। अब आपको एंट्रीज पढ़नी है और ये बताना है कि कहाँ पर आपको ये टॉपिक्स मिलेंगे। ब्रोंकाइटिस ड्यू टू सिगरेट स्मोकिंग, तो ये जो है इसको मिलेगा आपको पेज नंबर 223 पे। नेक्स्ट है हार्ट फेलियर ड्यू टू ब्रोंकाइटिस। हार्ट फेलियर ड्यू टू ब्रोंकाइटिस ये मिल रहा है आपको पेज नंबर 82 पे, और ब्रोंकाइटिस इन चिल्ड्रन ये है पेज नंबर 178 पे। अब है क्वेश्चन द नैरेटिव प्रेजेंट। नोटिस द इनकम्प्लीट सेंटेंसेस इन द फॉलोइंग पैराग्राफ। आपको जो है कुछ इनकम्प्लीट सेंटेंसेस दिए हुए हैं पैराग्राफ में। Here the writer is using incomplete sentences in the narration to make the incident more dramatic or immediate। यहाँ पर राइटर ने जो है कुछ इनकम्प्लीट सेंटेंसेस रखे हैं नरेशन में, ताकि जो घटना है उसे और ज्यादा ड्रामेटिक या और ज्यादा इमीडिएट बना सके। कैन यू रीराइट द पैराग्राफ इन द कंप्लीट सेंटेंसेस। अब आपको उस पैराग्राफ को सही से पूरी सेंटेंस में लिखना है। यू कैन बिगिन द वेट एंड आई मेड अ डैश बैक टू द कार, ब्रूनो वाज स्टिल फ्लाउंडर। तो अब क्या है, a dash back to the car. Bruno still floundering on his stumps, but clearly weakened rapidly. Some vomiting, heavy breathing, with heavy flanks and gaping mouth. Hold him, everybody. In goes the hypodermic. Bruno squeezed. 10 cc of the antidote enters the system without a drop being wasted. एक तरह से जब ब्रूनो ने जो है उस टाइम पे पॉइजन पी लिया था, तब जो उसकी हालत हो गई थी, वो पैरालाइज हो गया था, पैरों पे खड़ा नहीं हो पा रहा था। ये तब की तरफ का बात की हो रही है। तो ब्रूनो की कैसी हालत हो रही थी, वो अपने पैर पे नहीं खड़ा हो पा रहा था, उसकी तबीयत जो है वो वीक होती चली जा रही थी, वॉमिट हो रही थी, बहुत तेजी से सांस ले रहा था, और क्या कहते हैं जैसे होता है ना आहें से भर रहा है, मुंह में बहुत ज्यादा खोल रहा है वो। तो सब क्या किया डॉक्टर ने, उसने बोला वेट ने कि इसको टाइटली पकड़ो, और फिर उसने जो हाइपोडर्मिक जो है वो ब्रूनो के अंदर 10 सीसी का जो एंटीडोट था वो उसको डाल दिया, एक भी ड्रॉप बाहर ना वेस्ट करते हुए। 10 मिनट्स लेटर कंडीशन अनचेंज। 10 मिनट के बाद भी कंडीशन वैसी ही रही। अनदर 10 सीसी इंजेक्टेड, फिर 10 सीसी और दे दिया गया। 10 मिनट्स लेटर ब्रीदिंग लेस स्टर्टरस। ब्रूनो कैन मूव हिज आर्म्स एंड लेग्स अ लिटिल ऑल्दो ही कैन नॉट स्टैंड येट। 10 मिनट के बाद जब दोबारा से इंजेक्शन डाला, उसके बाद 10 मिनट के बाद से ब्रूनो थोड़ा सा बेटर होना शुरू हुआ। अब वो अपने आर्म्स और लेग्स चला पा रहा था, लेकिन अभी खड़ा नहीं हो पा रहा था। 30 मिनट्स लेटर ब्रूनो गेट्स अप एंड हैज अ ग्रेट फील। 30 मिनट के बाद ब्रूनो उठा और फिर उसने सही से खा लिया।
He looks at us disdainfully, as much to say, what barium carbonate to a black bear like me? Bruno is still eating. जैसे होता है ना, बेरियम कार्बोनेट का एक मुझ जैसे ब्लैक बेयर के लिए क्या होगा? अब उन्होंने जो है खाना शुरू कर दिया. In the paragraphs above from the story, the verbs are in the present tense. Hold, goes, etc. पहले जो भी पैराग्राफ्स है स्टोरी के अंदर, उसमें verbs जो है वो सब present tense में. This gives the reader an impression of immediacy. मतलब जैसे अभी वो घटना हुई है. The present tense is often used to when we give a commentary on a game. प्रेजेंट टेंस कब करते हैं? जैसे हम जब गेम के बारे में कमेंट्री दे रहे हैं, वो दौड़ रहा है, वो बॉल मार रहा है, इस तरह से करते हैं. तो हम एक कमेंट्री जो है बिल्कुल प्रेजेंट टेंस में क्या घटना हो रही है उसको बताते हैं. क्रिकेट है, चाहे फुटबॉल है, और टेल्स अ स्टोरी एज इट इज हैपनिंग नाउ. या स्टोरी को हम इस तरह से बताते हैं जैसे मानो अभी ही वो घटना हुई है. इट इज देयरफॉर कॉल्ड द नैरेटिव प्रेजेंट. इसीलिए इसको हम नैरेटिव प्रेजेंट कहते हैं. यू विल रीड मोर अबाउट दिस प्रेजेंट टेंस इन यूनिट 10. यूनिट 10 में आप इसके बारे में और ज्यादा पढ़ेंगे. अब वो जो उन्होंने पैराग्राफ बताया था, अब उसका आंसर क्या है जो उन्होंने नैरेटर ने लिखा है. द वेट डॉग एंड आई मेड अ डैश बैक टू द कार. Bruno was still floundering about on his stumps, but clearly weakened rapidly. He was vomiting, he was breathing heavily, his flank was gaping, and he was gaping open his mouth. The vet ordered his assistants, hold him everybody. Bruno squealed when he was injected with hypodermic 10 cc of the antidote, was injected to his system without the drop being wasted. 10 minutes later, condition was still unchanged. Bruno was then injected with another 10 cc of the antidote. After 10 minutes, his breathing became less stertorous. Bruno was now able to move his arms and legs a little, although he could not stand yet. 30 minutes later, Bruno got up and had a great feel. He looked at us disdainfully, as much to say, what barium carbonate to a black bear like me. Bruno was still eating. तो वो जो पैराग्राफ था, आप उसको इस तरह से भी लिख सकते हैं. अब है adverbs. Find the adverbs in the passage below. We thought that everything was over and when suddenly a black sloth bear came out panting in the hot sun. हमें लगा सब कुछ सही हो गया, लेकिन तभी अचानक से एक ब्लैक स्लॉथ बेयर जो है वो हाफता हुआ गर्भ भरी जो धूप होती है उसमें आ गया. Now I will not shoot a sloth bear, want only, but unfortunately for the poor beast, one of my companions did not feel the way about it and promptly shot the bear on the spot. लेकिन मैं जो हूँ उसको नहीं मारना चाहता था, लेकिन मेरे जो साथ के लोग थे उनको उन्होंने मुझ जैसा नहीं सोचा और उन्होंने जो है एकदम से बेयर पे गोली चला दी. Complete the following sentences using the suitable adverb ending in ly. Rana does her homework neatly. It rains heavily in Mumbai in June. He does his work diligently. The dog serves his master obediently. Choose the most suitable adverbs or adverbial phrases and complete the following sentences. अब क्या बताने हैं? We should dash get down from a moving train. Never, sometimes, often. We should never get down. I was dash in need of support after my poor performance. Badly, occasionally, sometimes. I was badly in need of support after my poor performance. Rita met with an accident. The doctor examined her dash. Suddenly, seriously, immediately. Take down the following scrambled version of story that your teacher will dictate to you with appropriate punctuation marks. Then read the scrambled story carefully and try to rewrite it arranging the incidents. अब हम आपको इसका सीधा आंसर बताते हैं. It was a cold winter's day and an ant was bringing out some grains of corn from her home. सर्दियों का मौसम था, दिन की बात है. एक चींटी जो है वो कुछ कॉर्न के ग्रेन्स जो है अपने घर से लेकर आ रही थी. She had gathered the corn in summer. उसने समर में वो कॉर्न इकट्ठे किए थे. She wanted to dry them. उनको सुखाने के लिए ला रही थी. A grasshopper who was very hungry saw her and said, I am dying of hunger. When did you get the corn? अब एक grasshopper जो सब बहुत भूखा था उसने उसको देखा और कहा, मैं भूख से मर रहा हूँ, तुम्हें कॉर्न कब मिले? I collected it in summer, said the ant. What were you doing in summer? मैंने तुमको गर्मियों में इकट्ठा कर लिया था. तुम गर्मियों में क्या कर रहे थे? Why did you not store some corn? तुमने गर्मियों में खुद क्यों नहीं कुछ कॉर्न जमा किए? The grasshopper replied, I was too busy. अब grasshopper ने कहा, मैं तो बहुत बिजी था. What were you doing? asked the ant again. तुम कर क्या रहे थे? I was singing all day, answered the grasshopper. तो उसने बोला, मैं पूरी गर्मियों जो है गा रहा था. If you sang all summer, said the ant, you can dance all winter. तुमने कहा तुमने पूरी गर्मियों में जो है गाना गाया है तो पूरी सर्दियों में तुम डांस करो. ये वाला जो क्वेश्चन है सेल्फ अटेम्प्ट है राइटिंग में. Pets have unique care and handling requirements and should only be kept by those
with the commitment to understand and meet their needs. पेट्स जो होते हैं, जो लोग जानवर पालते हैं, उनको भी एक खास तौर से केयर और उनको हैंडल करने के लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है। मतलब उसका एक तरीका होता है उनको हैंडल करने का, उनकी देखभाल करने का, और उन्हीं लोगों को वो पेट्स पालने चाहिए जो उन चीज़ों को, ज़रूरतों को पूरा कर सकते हो, समझ सकते हो। ये वह आर्ग्यूमेंट इन सपोर्ट और अगेंस्ट ऑफ द स्टेटमेंट, ये आप अपने सेल्फ अटेम्प्ट है, अपनी मर्जी से फेवर में या अपोज में लिख सकते हैं। इन फेवर ऑफ द मोशन, पेट्स प्ले अ सिग्निफिकेंट रोल इन द लाइफ ऑफ इट्स ओनर। अगर पेट्स जो के बारे में देखा जाए, फेवर में बात करें, तो पेट्स जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं ओनर की लाइफ में। दे बिकम द मेंबर्स ऑफ द फैमिली, घर के परिवार का सदस्य बन जाते हैं। एनिमल्स डू हैव इमोशंस एंड सेंटिमेंट्स, उनके अपनी खुद की भी भावनाएं होती हैं, फीलिंग्स होती हैं। दे प्ले द रोल ऑफ अ फादर, मदर और अ ब्रदर एंड सिस्टर, यहाँ तक कि फादर, मदर, ब्रदर या सिस्टर का भी वो रोल निभाते हैं। दे नीड टू बी टैकल्ड प्रॉपर्ली एंड अटमोस्ट केयर। हाँ, उनकी देखभाल जो है वो आपको फिर ध्यान से करनी पड़ेगी, पूरा उनका अच्छे से ख्याल रखना होगा। I am of the opinion that pets should give us happiness and assist us in regaining confidence in the trying circumstances. अब पेट्स अगर साथ में होते हैं तो हमें उनको देखकर खुशी होती है। साथ ही साथ कई बार होता है हम जब मायूस होते हैं, टूट जाते हैं, ऐसी चीज़ें होती हैं जब हम जो है कुछ मुश्किल भरे हालात में होते हैं, तो वो हमें हमारे कॉन्फिडेंस को वापस गेन करने में भी मदद करते हैं। These pets need proper care and love. बहुत ज़्यादा इनको जो है देखभाल की और प्यार की ज़रूरत होती है। Those who fulfill their requirements become the most fortunate people because they get true friends. अगर जो लोग ऐसे पेट्स को पालते हैं, अगर वो उनकी जैसे उनकी ज़रूरतें हैं उनके हिसाब से उनको पाल पाते हैं, तो वाकई में ये जो है ट्रू फ्रेंड्स की तरह फिर उनके साथ रहते हैं। It's very difficult to get a worthy and honest friend in this commercial friend. और इस तरह का एक ऑनेस्ट और बिल्कुल वर्दी जो हमारा फ्रेंड होता है वो आजकल की दुनिया में मिलना बहुत मुश्किल है। बट एनिमल्स रेसिप्रोकेट लव एंड टेक केयर ऑफ द एंटायर फैमिली। जब हम पेट के साथ प्यार देंगे, उसके साथ अच्छा रखेंगे, तो क्या होगा, पेट भी जो है वो इन रिटर्न हमें उतना ही प्यार करेगा और हमारे ही फैमिली की वो देखभाल भी करेगा। आई स्ट्रांगली सेज दैट एनिमल्स शुड बी ट्रीटेड एमिकेबली एंड एमिकेबली। तो जो एनिमल्स हैं उनको जो उनके साथ ट्रीटमेंट होना चाहिए वो एक मित्रता पूर्वक होना चाहिए, एक मिलनसार होना चाहिए, जिससे वो लोग भी जो हैं आपको उतना ही बदले में प्यार करेंगे जितना कि आपसे उनको मिल रहा है। तो ये था आपका चैप्टर, इसके एक्सरसाइज और क्वेश्चन आंसर्स। आपको अच्छे लगे, समझ में आए, सब्सक्राइब करो माय चैनल आसा एजुकेशन।